जी डॉक्टर साहब बताइएगा कि छोटे और बड़े जो हैं वो बहुत ज़्यादा खर्राटे लेते हैं जिसकी वज़ह से नींद भी ख़राब होती है। इससे कैसे बचा जा सकता है? खर्राटे आने की सबसे बड़ी वजह नाक के अंदर और गले के अंदर गदूद है। नाक के अंदर गदूद छोटे बच्चों में 8 साल की उम्र तक कुदरती तौर पे मौजूद होते हैं। जैसे ही बच्चे की उम्र 8 साल से बड़ी होएगी, नाक में से गदूद का साइज़ छोटा होना शुरू हो जाता है, उसके साथ ही बच्चे के खर्राटे कम होना शुरू हो जाते हैं। बड़ों के अंदर अगर खर्राटे आ रहे हैं तो उसमें वजह जो है नाक के अंदर गदूद, गले के अंदर गदूद और ज़्यादा वज़न भी हो सकता है। तो इसकी सबसे पहले वजह को देखना पड़ेगा और उस वजह का हल करने से खर्राटों का खात्मा किया जा सकता है।